हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। जैसा कि आपको पता है यार, लास्ट व्लॉग अपना क्रिसमस पे था, जो मैंने कहा था, जिसमें हमारी बहुत ज़्यादा हालत ख़राब सी थी। बट फिर भी रात को हम निकले थे वो व्लॉग बनाने, क्योंकि यार क्रिसमस व्लॉग मतलब कुछ ओकेजन ऐसे होते हैं ना, उनके व्लॉग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, और व्यूअर्स के लिए भी और हमारे लिए भी। तो इस वजह से हमने वो व्लॉग तो बनाया, लेकिन बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब सी हो गई हमारी। उसके बाद देवांश की भी तबीयत ख़राब है, मेरी अभी जस्ट उससे बात हुई है, तो वो भी यही कह रहा है जो मैं सेम मेरे हो रहा है, थोड़ा बहुत जुकाम वुकाम वही सब उसके हो रहा है। और मैंने मास्क बेसिकली इसलिए लगा रखा है यार, क्योंकि तुम्हें पता है मेरा भांजा आया हुआ है, मैंने लास्ट ब्लॉग में बताया था, तो थोड़ा प्रिकॉशंस लेने के लिए, ताकि उसको ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम ना होए मेरे से। और मैं अभी इन दिनों पता है उसके पास भी नहीं जा पा रहा हूँ यार, क्योंकि कम्युनिकेबल डिजीज़ है, बहुत ज़्यादा डर रहता है। हमारी दवाइयाँ चल रही है देवांश की और हमारी दोनों की, बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो रखी है। बट हाँ, कल कल ज़्यादा थी, आज सुबह तक भी ज़्यादा थी, अब थोड़ा नॉर्मल है दवाई लेने के बाद। कुछ इतनी दवाइयाँ ले रखे हैं हम, बट कोई ना। आज यार मैं इसलिए ब्लॉग बना रहा हूँ क्योंकि मैंने एक स्पीकर ऑर्डर करा था, ब्लूटूथ स्पीकर है ब्लॉपंक का, यही होगा, ये देखो, ये इस टाइप की पैकिंग है कुछ इसकी। ये ब्लॉपंक कंपनी का यार, जर्मन कंपनी है, तो मुझे लगा कि कुछ अच्छा होगा। जर्मन पे थोड़ा, जर्मन कंपनीज पे थोड़ा ट्रस्ट अच्छा है मेरा, तो इस वजह से इसकी अनबॉक्सिंग के लिए मैंने आज का ब्लॉग बनाने की सोची है। वैसे मेरी तबीयत तो ख़राब थी, मेरा मन नहीं था, लेकिन फिर भी आज थोड़ा सही फील हो रहा है, इसलिए मैंने सोचा, अब इसका डिलीवरी भी हो गई है, तो मैंने सोचा इसका ब्लॉग बनाते हैं। बहुत से लोगों को होगा यार, क्योंकि ब्लूटूथ स्पीकर बहुत ज़्यादा अभी अपन सबको रहता ही है थोड़ा, कि यार स्पीकर का थोड़ा क्रेज़ अच्छा है अभी, तो मैंने सोचा इसका ब्लॉग बना देते हैं। तो कंटिन्यू करता हूँ मैं ये ब्लॉग, इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, इसका साउंड चेक करेंगे, और देखते हैं कैसी क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी क्या रहती है इसकी। ठीक है, करता हूँ कंटिन्यू इस ब्लॉग को इसकी अनबॉक्सिंग के साथ। तो गाइस करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ये चाकू देख के डरना वरना नहीं है, मैं कोई ऐसा कोई मारने वारने का सीन नहीं है। इसको खोलने के लिए और कुछ मिला नहीं, तो मैं चाकू लेके आ गया। तो मैं आज यहीं पे बनाऊंगा, बिस्तरों में बनेगा ये वाला व्लॉग, और इसकी अनबॉक्सिंग भी आज बेड पे ही होगी, क्योंकि मेरी बिल्कुल भी हालत नहीं है टेबल वेबल पे जाके बैठने की। मुझे अभी रज़ाई और ये बहुत कंफर्ट लग रही है। अभी फिलहाल इसको खोलते हैं यार। एक तो इसकी पैकिंग इतनी खतरनाक, पूरे अच्छे से टेप वेप लगा रखी है। तो यार चाकू रख देता हूँ, मेरी लग जाएगी नहीं तो इससे। तो कुछ इस टाइप की पैकिंग है यार इसकी, जो बॉक्स है कुछ इस टाइप का है। ब्लॉपंक क्या है, मस्त। ब्लॉपंक ब्रांड इस्टेब्लिश 1924 जर्मनी। बहुत मस्त पैकिंग है यार इसकी, अच्छा सा लग रहा है मुझे तो बहुत। और 1200 mAh की बैटरी है, कुछ बता रखा है। ऑक्स, USB, ब्लूटूथ, TWS फंक्शन, TF मेमोरी कार्ड, सब कुछ हो सकता है इसमें। तो अब इसको खोलते हैं, आगे देखते हैं अंदर से कैसा क्या स्पीकर रहता है इसका। बेसिकली ये ब्लूटूथ साउंड बार है। पैकिंग तो गजब की है यार इसकी। ओ भाई मस्त सा, हाय हाय। इनबॉक्स में आता है ये अपना एक बढ़िया सा साउंड बार। ये क्या है, इसकी USB टू, ये USB केबल है एक तो इसकी, और एक ये ऑक्स केबल निकली है इसके साथ। इनबॉक्स ये कुछ बस ये दो केबल और एक ये स्पीकर निकला। तब यार भाई बहुत बहुत मस्त लग रहा है यार, ये तो इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत शानदार लग रही है मुझे तो। ये देखो यार, गजब की बिल्ड क्वालिटी है। ब्लॉपंक की ब्रांडिंग है इस जगह पे, बीचों बीच स्पीकर साउंड बार के। अब इसको ऑन कर लेते हैं और साउंड चेक करते हैं। ऑन हो गया, वॉल्यूम कर लेते हैं मैक्सिमम, वॉल्यूम हो गई मैक्सिमम। साउंड चेक करते हैं कोई बढ़िया सा। फेवरेट गाना चलाऊंगा मैं अभी इसमें, मेरा जो अभी रिसेंट टाइम में अभी जो मेरा फेवरेट चल रहा है। सॉन्ग्स तो यार हर थोड़े थोड़े टाइम में चेंज होते रहते हैं फेवरेट सॉन्ग। ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं।
बेस्ट चीज़ है। हाँ 2 मिनट तो लगेंगे इसको कनेक्ट करने में, क्योंकि अभी पहले से ये इसके कनेक्टेड नहीं है, तो न्यू आ गया। वैसे तो हो रहा है अभी, बस कनेक्ट होने की देरी है। हो जाए यार, फर्स्ट टाइम पेयरिंग है तो थोड़ा टाइम लग रहा है। हो गया। 50% बैटरी इसकी चार्ज आई है ऑलरेडी, जो शो कर रही है मेरे फ़ोन में। अब इसका साउंड चेक कर लेते हैं। वॉल्यूम फुल है ही, वॉल्यूम तो फुल है। रूबीकॉन ड्रिल नहीं, रूबीकॉन ड्रिल नहीं यार, उसमें बेस का पता नहीं पड़ेगा। ये वाला चलाता है तो ਕਾਲੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਚੰਨ ਚਮਕੇ ਗਾਨੀ ਤੇਰੀ ਦੇਣੀ ਜਦੋਂ ਚੁੱਭਦੇ ਨੇ ਮਨ ਕੇ ਮੇਰਾ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਉਦੋਂ ਪੂਰਾ ਚੱਲਦਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ੋਰ ਜਦੋਂ ਯਾਦ ਤੇਰੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਪਰੋਈ ਬਣ ਕੇ ਕੱਲੇ ਮਨ ਕੇ ਚ ਤੇਰੀ ਯਾਦ ਵੈਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਵੈਰ ਨੇ ਨਿੱਕੀ ਉਮਰ ਚ ਮਾਰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਉੱਤੇ ਸੱਟ ਪਾ ਗਈ ਉੱਠਿਆ ਕਮਾਂ ਚ ਮੇਰਾ ਪੈਰ ਵੈਰ ਨੇ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਟਾਈਮ ਚੱਲਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜ ਜੇ ਸਾਡੇ ਜੇ ਹੱਥ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਜੋੜ ਲੱਗੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਤੇਰੀ ਤੋੜ ਲੱਗੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਪਿਆਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਥੋੜ ਲੱਗੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਤੇਰੀ ਤੋੜ ਲੱਗੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਪਿਆਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਥੋੜ ਲੱਗੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਤੇਰੀ ਤੋੜ ਲੱਗੇ ਜੱਟ ਨੂੰ। तो गाइस कुछ ऐसा था इसका साउंड, आपने सुना ही होगा। मैं पूरा गाना तो इसमें चला नहीं सकता, जो थोड़ा बहुत साउंड चेक करने के लिए मैंने इसमें गाना चलाया। तो मुझे तो अच्छा लगा यार, साउंड वाउंड कोई इतना बुरा नहीं है जिस अकॉर्डिंग इसका प्राइस है। प्राइस इसका कुछ 1100 रुपीज़ के अप्रॉक्स है। बाकी मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो चीज़ आप चेक कर लेना। तो बाकी आप कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताना कि नेक्स्ट क्या चीज़ की अनबॉक्सिंग या कैसा लगा ये आपको इसका साउंड और कुछ भी। तो ठीक है, इस व्लॉग को यहीं करते हैं ओवर, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। ध्यान रखना यार अपना, क्योंकि मेरी तबीयत तो आज अलग लेवल पे ख़राब थी, बट फिर भी व्लॉग बना ही दिया छोटा सा। सी यू गाइस इन द नेक्स्ट व्लॉग।